और फिर दोस्तों क्या हाल चाल है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो ये है हमारे पास में माइक्रोमैक्स की 32 इंच की एलईडी, जिसमें आवाज आ रही है लेकिन पिक्चर नहीं दिख रही। और ये प्रॉब्लम होती है इसकी बैकलाइट खराब होने की वजह से, और बैकलाइट खराब होने के साथ साथ इसकी बैकलाइट की पावर सप्लाई भी खराब हो जाती है। तो आज के इस वीडियो में हम यही देखेंगे कि इसकी बैकलाइट किस वजह से खराब हुई है, क्या उसकी पावर सप्लाई खराब है या वाकई बैकलाइट ही खराब है। और बैकलाइट जो होती है वो एसएमडी के बल्ब होते हैं, जिसमें अगर एक भी बल्ब शॉर्ट हो जाता है तो पूरी की पूरी बैकलाइट इसमें बंद हो जाती है। तो यही चेक करना है कि बैकलाइट ही खराब है या उसकी पावर सप्लाई खराब है। यदि आप भी जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो इस वीडियो को बिना स्किप करे अंत तक जरूर देखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हम आ चुके हैं टेबल के ऊपर। अब इसके अंदर जितने भी स्क्रू लगे हैं सबसे पहले हमें वो निकालने पड़ेंगे। फिर इसका सामने से पैनल निकालना पड़ेगा, डिस्प्ले पैनल। फिर उसके बाद में उसकी बैकलाइट हमें नजर आने वाली है। तो ये बहुत ही सेंसिटिव चीज है, इसे खोलते समय काफी सावधानी के साथ में खोलना है। अगर इसका पैनल, डिस्प्ले पैनल खराब हो गया तो ये पूरी की पूरी टीवी बेकार है, इसमें काफी खर्चा आने वाला है फिर रिपेयर करने में। तो चलिए मैं सारी चीजें स्टेप बाय स्टेप मैं निकालता हूँ, क्योंकि इसमें हमें बहुत सारे स्क्रू मिलने वाले हैं इसे खोलने के लिए। तो काफी छोटे छोटे पेच इसके अंदर लगे हुए हैं। तो ये सारे हमने यहाँ से आगे आगे के पेच निकाल दिए हैं। अब देखते हैं कि ये आगे का इसका पैनल निकल जाता है क्या आसानी से। ऐसे तो उठ रहा है और निकलना चाहिए, क्योंकि आगे आगे के पेच हमने निकाल दिए हैं। तो ये आगे के तो पेच निकाले, इसके वजह से पैनल निकल रहा है, लेकिन यहाँ से नहीं निकल रहा। तो मुझे लग रहा है कि ये वाला सेक्शन भी हमें निकालना पड़ेगा। तो मैं ये वाला कवर भी यहाँ से हटा देता हूँ। ये हमने सारे पेच निकाल दिए हैं और अब इस पैनल को निकालने की कोशिश करते हैं। ये निकलता है क्या? नहीं। तो फाइनली ये पूरा पैनल यहाँ से निकल गया है। अब देखिए ये पूरा है, इसके अंदर सारी चीज़ें नज़र आ रही है। ये होती है मेन पीसीबी, और ये जो वायर जा रही है नीचे की तरफ बैक साइड में, ये होती है एलईडी की बैकलाइट, उसकी वायर है ये। तो वही हमें चेक करना है कि इसकी बैकलाइट क्यों नहीं चल। तो चलिए अब देखिए यहाँ पे इसके पेच लगे हुए हैं। पहले तो इस पावर वायर को निकाल देते हैं। ये इस जगह पे यहाँ पे पेच लगे हुए हैं, इसके वजह से ये पैनल नहीं निकलता है। ये देखिए ये यहाँ पेच लग रहा है, इस कोने में पेच लग रहा है, और यहाँ पे बीच में भी पेच लग रहे हैं। क्या बीच में भी 2 पेच लग रहे हैं। अब ये चारों पेच निकलेंगे तभी पीछे का जो पैनल है वो आराम से निकल जाएगा। सबसे पहले हमें ये पत्ता यहाँ से निकालना होगा, ताकि जो डिस्प्ले है वो आराम से हम अलग कर सके। तो इस पत्ते को निकालने के लिए यहाँ पे एक लॉक सिस्टम दिया हुआ है। ये पत्ता यहाँ से निकल गया। तो ये हमने यहाँ से इसकी कंट्रोलर जो प्लेट होती है एलईडी डिस्प्ले की, वो हमने यहाँ से निकाल दी। ये देखिए ये नट निकालना भी भूल गए। यहाँ पे भी एक ये पेच लग रहा है। तो इतने सारे पेच इसमें लगे हुए होते हैं, इस वजह से ये निकल नहीं पाती। अब ये आराम से बाहर की तरफ निकल जाएगी। इसे उठा लेंगे तो उठ जाएगी। ये देखिए ये है इसका पूरा पैनल। इस तरह से ये पूरा पैनल नज़र आता है। और ये पैनल अब बड़े ही संभाल के रखना पड़ेगा, इसी पैनल को हमें संभाल के रखना पड़ता है। तो ये बैकलाइट के फिल्टर है ये सारे, तो इन फिल्टरों को आराम से हटा देना है। इनमें कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर आप इसे आराम से पकड़ के भी हटा देंगे तो। लेकिन जिसका फिल्टर जिसके ऊपर था वही फिल्टर आपको वैसे के वैसे लगाना है और गंदा नहीं होने देना है। तो ये होती है पूरी बैकलाइट। और अब इसके अंदर टेस्टिंग करेंगे, देखेंगे कि कौन सी इसकी बैकलाइट खराब हुई है, और जिस हिसाब से इसकी कंडीशन है उस हिसाब से इसकी बैकलाइट जो है पहले भी चेंज हुई भी है। तो चलो मैं इसे हटा देता हूँ यहाँ से। तो ये है हमारी बैकलाइट, और इसकी बैकलाइट डिपेंड करती है इसके ऊपर कितनी एलईडी है। 1 2 3 4 5 6, एक स्ट्रिप के ऊपर 6 एलईडी है। तो इसी तरह की हमें बैकलाइट यहाँ पे लगानी पड़ेगी। तो दोस्तों ये है हमारे पास में 4 एलईडी स्ट्रिप, और इसके अंदर जो एलईडी चेंज हुई भी है वो ये वाली है, क्योंकि इसका कनेक्टर अलग है और इन दोनों के सेम है ओरिजिनल वाले। तो ये दोनों ओरिजिनल है जो टीवी के साथ में पहले से लगी हुई आई है, और ये वाली जो बैकलाइट है ये चेंज हुई हुई है। हम यहाँ पे चेंज करके देखेंगे। अगर बैकलाइट खराब है तो हम बैकलाइट चेंज करेंगे। अगर पावर सप्लाई खराब है तो हम चेक करेंगे कि पावर सप्लाई क्यों खराब है और कहाँ से खराब है। जो यहाँ पहले लगी हुई है उसी के तरह के कनेक्टर जो है ये इसके है और इस वाली के है। ये दोनों थोड़ी अलग है, इसके कनेक्टर अलग है। तो ये मैं साइड में रखता हूँ। तो इन दोनों को मैं यहाँ पे एक बार रिप्लेस करके चेक करूंगा कि इनमें से कौन सी एलईडी खराब है, या दोनों ही खराब है, या सारी की सारी खराब है। तो चलिए ये कनेक्टर निकाल के मैं चेक करता हूँ, और ये मैं इसमें लगा देता हूँ। और यहाँ पे मैंने इसे प्लग इन कर रखा है, और ये देखिए ये लाइट
आ रही है इसमें। जैसे मैं इसे ऑन करूंगा ये लाइट बंद हो जाएगी और यहाँ पे एलईडी यहाँ पे चालू हो जानी चाहिए। चलिए देखते हैं। देखिए हल्की सी एलईडी ब्लिंक करी है, लेकिन ये वाली एलईडी नहीं जल रही है। इनमें सब में हल्की सी ब्लिंक करी है, ये वाली हमारी अलग है। तो ये और ये ब्लिंक करी है खाली, इसमें हल्की हल्की जलती हुई नजर भी आ रही है। ये देखिए अब चालू हो गई। तो एक बार मैं इससे हटाता हूँ, ये वाली को भी हटाता हूँ और यहाँ पे भी नई लगा के चेक करते हैं। ये मैंने बंद कर दिया, ये लाइट भी यहाँ पे चालू हो गई। तो यहाँ पे भी मैं ये नई वाली लगा के चेक करता हूँ। अब ये दो पुरानी है, इसके कनेक्टर हमने यहाँ से हटा दिए हैं और ये दोनों नई पे लगा दी है। और ये तो नई दिख रही है पहले से, लेकिन पता चलेगा, क्या पता ये भी खराब हो गई हो। तो अब वापस चालू करके चेक करते हैं। ये चालू हो गई। ओके, ये हमारी बैक लाइट सारी की सारी चालू हो गई है। ये हमारी एलईडी नई है, ये वाली हमारी नई है और ये वाली जो पहले से लगी हुई है वो नई है, पहले चेंज हुई हुई है। और ये जो कंपनी के साथ में लगी हुई आती है ये दोनों है। तो इसका मतलब है कि ये दोनों के दोनों एलईडियाँ यहाँ पे खराब हो चुकी है। तो हमें ये दोनों एलईडी ही लगानी है, बैकलाइट लगानी है। बाकी हमारी पावर सप्लाई जो है एलईडी की वो बिल्कुल परफेक्ट है। तो ये ही यहाँ पे चीज आप चेंज करनी है। तो इसे हम निकालेंगे पुरानी वाली को और ये नई वाली को यहाँ पे सेट कर देंगे। तो चलिए मैं इसे बंद करता हूँ। ये बंद हो गई और अब मैं इसे यहाँ से हटा के इन दोनों को मैं यहाँ पे सेट कर लेता हूँ। ये बहुत ही टाइट जुड़ा हुआ है, ये यहाँ पे चिपका हुआ है, क्योंकि गर्म हो जाता है तो उसके वजह से और ज़्यादा टाइट हो जाता है। तो इसी तरह से जगह जगह से चिपका हुआ है, ये हमें निकालते जाना है। तो ये हमने यहाँ पे निकाल दी। तो ये देखिए इसके अंदर ये SMD के बल्ब होते हैं छोटे छोटे, यही ये चलती है। और ये फाइबर जब इसके ऊपर इस तरह से लगा हुआ होता है तब जाकर के ये और ज़्यादा ग्लो करती है। तो चलिए ये हटा दिया हमने इसे। ये एलईडी अभी थोड़ी देर के लिए साइड में रखते हैं, इसे भी साइड में रखते हैं। पहले निकाल लेते हैं पुरानी वाली को। अब इस वाली को एज इट इज़ यहाँ पे इसी तरह से इंस्टॉल करना है। और इसे इंस्टॉल करने से पहले आपको ध्यान ये रखना है कि ये जो एल्यूमिनियम है पीछे से, यहाँ पे आपको थर्मल ग्रीस लगाना है। जो ये जो वाइट लग रहा है ना जगह जगह, ये थर्मल ग्रीस है। ये हमें इन बल्ब के नीचे नीचे लगाना है, जिससे कि ये कूलिंग बनाए रखे और ये जो हमारी एलईडी हो वो जल्दी खराब ना हो, इसीलिए ये लगा हुआ होता है। तो चलिए हम भी लगाते हैं। ये है हमारे पास में इसका पेस्ट, जिसे हम थर्मल ग्रीस बोल रहे हैं और इसे थर्मल ग्रीस ही बोलते हैं। तो ये हमने लगा दिया है और अब इसे यहाँ पे ही इंस्टॉल करना है, सेम उसी जगह पे जहाँ पे पहले इंस्टॉल हो रखा है। तो ये अभी हम ऐसे ही रख रहे हैं। तो चलिए इसे भी मैं यहीं पे रख देता हूँ और इसकी भी ये वायर हम ऐसे लगा के सेट कर देते हैं। अब इसके ऊपर ये कवर लगाते हैं और उसी के हिसाब से हम सेट करके यहाँ पे इसकी टेप लगा देंगे। और एक बार चेक कर लेते हैं हमारी चालू हो रही है या नहीं हो रही है एलईडी। तो देखिए पूरी के पूरी चालू हो रही है, बिल्कुल परफेक्ट हो चुका है। हमारा काम बस इतना ही था। अब इसे पैक करना है अच्छी तरीके से। ये जो कवर है ये इसे यहाँ पे हमें परफेक्टली लगाना है। अब देखिए पहले ये जो एलईडी थी ये वाली, इसमें ये काटी गई है जगह जगह से, क्योंकि ये एलईडी यहाँ पे परफेक्ट नहीं बैठ रही है। तो हमें भी ऐसा ही कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि जो हमने एलईडी लगाई है वो एलईडी और उस पहले वाली जो कंपनी में लगी हुई थी ऑलरेडी, उस एलईडी के अंदर साइज का और छेद का फर्क है। तो इसी तरह से ये कट करके हमें इसे सेट करना पड़ेगा। तो ये देखिए ये एक सेट हो गया है। अब इसे भी इसी तरह से सेट कर लेते हैं। तो ये देखिए ये हमारी पूरी यहाँ पे सेट हो गई है। ये एलईडी हमारी यहाँ पे निकल आई बाहर। अब इसी तरह से ये यहाँ पे सेट होएगी। ये जो इसका कवर है ये हम यहाँ पे लगा लेते हैं। अब हम यहाँ जगह जगह यहाँ पे थोड़ी थोड़ी सेलो टेप लगा देंगे ताकि ये हिले नहीं, और ये वैसे भी हिलेगी नहीं कहीं पे भी, क्योंकि जो हमने थर्मल ग्रीस लगाया है वो एक तरीके से चिपकने का भी काम करता है। तो ये हो चुका है हमारा पूरी तरह से फाइनल। अब हमें इसके ऊपर इसकी सारी स्क्रीन को जैसे निकाला था उसी तरह से रखना है। ये कवर हमने इसी तरह से निकाला था और इसी तरह से एज इट इज़ रखेंगे। और ध्यान रहे कि इसके जो लॉक है ये जैसे कि वैसे रहने चाहिए और कहीं से काला काला धब्बा या कोई कचरा पड़ा हुआ नहीं होना चाहिए। अगर कचरा गिर गया या काला धब्बा रह गया तो वो आपको स्क्रीन में नज़र आएगा। ये हमने रख दिया। अब इसके ऊपर आराम से इसकी स्क्रीन रख देंगे और आराम से इसकी फिटिंग करनी है, क्योंकि इसके अंदर ये जो लॉक है ये लॉक फंसना बहुत ज़रूरी है तरीके से, और ये परेशान करते हैं, इसलिए इसको आराम से फिटिंग करना है इसकी। तो ये अब यहाँ पे पूरी तरह से फिट हो गई स्क्रीन। अब इसमें फटाफट हम पेच लगा लेते हैं और उसके बाद में पूरी फिटिंग करके इसे चालू करके देख। तो चलिए मैं पहले ये पेच लगा लेता हूँ साइड के। उससे पहले हम ये पीसी भी लगा लेते हैं, इसको कनेक्ट कर लेते हैं यहाँ पे। इसे जैसे निकाला था बिल्कुल एज इट इज़ वैसे के वैसे ही यहाँ पे कनेक्ट करके लेना है। ये हमने कनेक्ट कर लिया। अब यहाँ आगे के पहले पेच लगा लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने ये इधर के और इधर के 2-4 पेच लगा दिए हैं और ये हमारा अभी यहाँ पे चेक करना है कि ये सही तरीके से चल भी रहा है या नहीं।
ये मैंने पावर केबल लगा दी। तो देखिए ये मैं ऑन करता हूँ, ये देखिए यहाँ पे लाइट चालू हो गई है और यहाँ से मैं ऑन करके देखता हूँ चालू होती है कि नहीं। डिस्प्ले ऑन नहीं हुआ, ये देखिए। तो ये माइक्रोमैक्स लिखा हुआ आ गया है पूरे डिस्प्ले पे। तो ये हमारी एलईडी जो है वो पूरी तरह से प्रॉपर तरीके से चालू हो गई है। ये देखिए ये स्क्रीन आ रही है, यहाँ पे देखिए HDMI लिखा हुआ आ गया। तो ये हमारी स्क्रीन चालू हो गई, ये देखिए ये पूरा ब्लू कलर दिख रहा है। तो ये हमारी एलईडी जो है ये प्रॉपर तरीके से ऑन हो चुकी है। अभी नो सिग्नल आ रहा है क्योंकि अभी हमने इसमें कोई भी डिवाइस कनेक्ट नहीं कर रखा। तो चलिए अब मैं इसे बंद करता हूँ और फटाफट अब इसके सारे पेच लगा के इसे पूरी तरह से वापस असेंबल कर देता हूँ, पैक कर देता हूँ। तो फाइनली दोस्तों ये एलईडी हमारी पूरी तरह से रेडी हो चुकी है। इसमें सिर्फ ये 2 एलईडी बैकलाइट जिसे हम कहते हैं, ये 2 बैकलाइट इसमें खराब थी जिसके वजह से ये डिस्प्ले नहीं आ रहा था। और इसमें से अगर एक भी बैकलाइट पूरी तरह से खराब हो जाती है या एक SMD की एलईडी खराब हो जाती है तो इसकी बैकलाइट पूरी तरह से बंद हो जाती है और वो चालू ही नहीं होती। तो आपको इसमें नजर नहीं आती, सिर्फ आपको इसमें साउंड सुनाई देगा और आपको स्क्रीन पे कुछ भी नजर नहीं आएगा। तो जैसे कि मैंने बताया कि बैकलाइट 2 तरीके से खराब होती है, या तो बैकलाइट खराब होती है और बैकलाइट नहीं लगाने के बाद में यदि नहीं चलती है तो आपको इसकी पावर सप्लाई को चेक करना पड़ता है। तो हमारे केस में सिर्फ ये बैकलाइट खराब हुई थी, तो हमने बैकलाइट चेंज किया तो ये बिल्कुल बढ़िया तरीके से चालू हो गई। तो ज्यादातर हमारी एलईडी के अंदर यही प्रॉब्लम आती है कि आपकी बैकलाइट खराब होती है जब आवाज आ रही होती है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहा है। तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और यदि चैनल पे नया है तो नीचे लाल बटन है उसके ऊपर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन दबाइए। जब भी हम नया वीडियो डालेंगे हर वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिलेगा। तो थैंक यू सो मच वॉचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं अगले वीडियो में। हमेशा अपना और अपनों का ख्याल रखिए। ऑलवेज कीप स्माइलिंग। जय